हेलो अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज हम बात करेंगे 6 मोस्ट इकोनॉमिकल बाइक्स के बारे में। तो हमारी सबसे पहली बाइक का नाम है KTM 390 एडवेंचर। ये अपनी नई लुक, इंक्रीज ऑफ रोड कैपेबिलिटी, पावर और अपनी इनक्रेडिबल लाइट हैंडलिंग की वजह से मशहूर है। KTM 390 में अभी भी एक कॉम्पैक्ट 4-स्ट्रोक DOHC 373 सिंगल सिलेंडर इंजन जो 4 वाल्व, बैलेंसर शाफ्ट, स्लिप असिस्ट क्लच और इलेक्ट्रॉनिक फ्यूल इंजेक्शन के साथ आता है। दो कैटालिटिक कन्वर्टर्स इंश्योर करते हैं सिस्टम ब्रीथिंग और इमर्जन टारगेट्स को। और इस बाइक का वेपर डिज़ाइन 3.8 गैलन फ्यूल टैंक कंट्रीब्यूट करता है इसकी इको फ्रेंडलीनेस स्टॉपिंग पावर को, जो आती है ब्रेम्बो फाइबर ब्रेक से, जो 320 मिलीमीटर आगे और 230 मिलीमीटर पीछे हैं, जो कि आती हैं 4 पिस्टन कैलिपर्स अगले टायर में और सिंगल पिस्टन कैलिपर पिछले टायर में। इस बाइक में एडजस्टेबल WP एप्स की सस्पेंशन आती है। KTM 390 में 19 इंच का अगला और 17 इंच का पिछला टायर है, जो नोटनाइज्ड एल्यूमिनियम रिम्स के साथ आता है। और ये बाइक के अंदर 2 टायर सीट आती है। तो गाइस, हमारी दूसरी बाइक का नाम है बेनेली TRK 502। जिसकी फैन फॉलोइंग सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है, बाकी पूरी दुनिया में है। ये मोस्ट अफोर्डेबल टूरिंग बाइक है जो सिर्फ लार्ज प्रोपोर्शन रोड प्रेजेंस ही ऑफर नहीं करती, बल्कि हेल्प करती है ट्रेन को टैकल करने में। TRK 502 में लेटेस्ट यूरो 5 एमिशन स्टैंडर्ड है। इसकी टेक्नोलॉजी एस्थेटिक इन्वेंशन इंट्रोड्यूस की गई हैं इसकी हैंडलिंग, एनवायरनमेंट और ओवरऑल लुक को इम्प्रूव करने के लिए। TRK 502 का रेयर व्यू मिरर बूस्ट करता है इसकी डिजाइन को इसके लोगो और हैंडल ग्रिप्स के साथ। इसके नए हैंडल बार जो अब एडजस्टेबल हैं और हर बाइकर को कंफर्टेबल पोजीशन प्रोवाइड करते हैं। और इसका क्लच लीवर भी जो एडजस्टेबल है। इसमें एक रेयर पैनियर रैक भी है जो एल्यूमिनियम अलॉय का बना हुआ है। जो कि एक आई कैचिंग और एर्गोनॉमिक डिजाइन प्रोवाइड करता है। तो गाइस, हमारी थर्ड बाइक का नाम है BMW G310 GS। जो कि एक एंट्री लेवल डिजाइन के साथ आती है और उन लोगों के लिए बनी है जिनका हाथ दोनों स्ट्रीट और एडवेंचर बाइक्स पर सेट है। इसका 313 सीसी सिंगल सिलेंडर इंजन 234 हॉर्स पावर बनाता है, जो कि इनफ है इसके वेट को हैंडल करने में और इसके वेट को हैंडल करने में हेल्प करने में। BMW का इलेक्ट्रॉनिक पैकेज इंक्लूड करता है ABS राइड बाय वायर, एडजस्टेबल 4 हैंड कंट्रोल्स और सीट हाइट अलाउ करती है राइडर को कंफर्टेबल राइड करने में। GS 310 आती है 313 सीसी BS6 इंजन के साथ, जो डेवलप करता है 33.5 HP और 28 न्यूटन मीटर टॉर्क विद बोथ फ्रंट एंड रेयर व्हील डिस्क ब्रेक। इसका वेट 175 kg है।
गाइस हमारी फोर्थ बाइक का नाम है मोटो मारिनी एस्केप 650। यह आती है 549 सीसी लिक्विड कूल्ड इनलाइन ट्विन इंजन के साथ 180 डिग्री क्रैंक विद डबल ओवरहेड कैम जो प्रोड्यूस करते हैं 61 PS ऑफ टॉर्क एट 8250 RPM एंड 54 न्यूटन मीटर एट 7000 RPM। यह आती है 6 स्पीड ट्रांसमिशन के साथ और इसमें दो मोड्स हैं, एक ऑफ रोड और एक ऑन रोड। ऑफ रोड मोड में ABS ऑलवेज ऑन होता है, आप इसको बंद भी कर सकते हैं। थर्ड रिस्पॉन्स दोनों मोड्स में एक ही जैसा होता है और इस बाइक का जो डिज़ाइन है वो टिपिकल इटालियन बाइक जैसा है। इस बाइक में बहुत से फीचर्स हैं जिसकी वजह से इसको प्राउड भी होना चाहिए, जैसे कि 4 प्लेटिन ब्रेम्बर्ट ब्रेक्स, कैलिपर्स ऑन द फ्रंट, एडजस्टेबल मजाकी फॉर्क्स, 7-inch TF स्क्रीन, फुल LED लाइटनिंग, USB पोर्ट, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी और मैनुअल एडजस्टेबल विंडस्क्रीन। गाइस हमारी फिफ्थ बाइक का नाम है होंडा CB 500X। होंडा अपनी सुपर स्टाइलिश एंड हाईली एफिशिएंट बाइक्स की वजह से फेमस है। ये प्री रेड मैट गन पाउडर, ब्लैक मेटालिक और पर्ल ऑर्गेनिक ग्रीन कलर में आती है। ये इसका इंजन 471 सीसी का है जो बनाता है 35 किलोवाट्स हॉर्स पावर एट 8600 RPM एंड 8 फुट पाउंड 10.8 न्यूटन मीटर एट 5500 RPM टॉर्क। और इसकी फ्यूल टैंक कैपेसिटी 18 लीटर्स है। इसकी डायमेंशन 2150 मिलीमीटर इन लेंथ, 830 मिलीमीटर इन विड्थ, 1415 मिलीमीटर हाइट, 1443 मिलीमीटर इन व्हील बेस। इसका वेट 4034 पाउंड्स है। इसमें कंबाइंड ब्रेकिंग सिस्टम आता है दोनों अगले और पिछले टायर में। होंडा CB 500X में फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंटल कंसोल है जो कंप्लीट इको इंडिकेटर, रियल टाइम फ्यूल एफिशिएंसी, गियर पर पोजीशन इंडिकेटर और सर्विस रिमाइंडर देता है। गाइस हमारी सिक्स्थ बाइक का नाम है रॉयल एनफील्ड हिमालयन। रॉयल एनफील्ड ने अपनी मोटरसाइकिल में नए कलर्स दिए हैं। इसमें 3 न्यू कलर स्कीम्स हैं जो ग्लेशियर ब्लू, ड्यून ब्राउन और स्लीप बैक के नाम से आते हैं। रॉयल एनफील्ड ने कुछ कलर डिसकंटिन्यू भी किए हैं जैसे कि माइग्रेंट सिल्वर, लेक ब्लू और रॉक रेड। और ग्रेनाइट ब्लैक, पाइन ग्रीन और ग्रेवल ग्रे भी अभी सेल पर हैं। रॉयल एनफील्ड ने एक USB चार्जर भी ऐड किया है हिमालयन में ताकि राइडर अपना फ़ोन चार्ज कर सके, क्योंकि काफ़ी सारे राइडर हिमालयन को टूरिंग के लिए बाय करते हैं। यहाँ पे फीचर्स में कुछ चेंज नहीं किया गया। हिमालयन आती है हेलोजन हेडलैम्प, LED टेल लैम्प, कंपास ट्रिपर नेविगेशन सिस्टम, स्विचेबल डुअल चैनल ABS और सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर के साथ। रॉयल एनफील्ड ने इंजन में भी कोई चेंज नहीं किया। 411 सीसी सिंगल सिलेंडर लॉन्ग स्ट्रोक यूनिट जो एयर कूल्ड है और बनाता है 24.3 bhp एट 6500 RPM एंड 32 न्यूटन मीटर ऑफ पीक टॉर्क एट 4400 RPM और ये लिंक्ड है 5 स्पीड गियर बॉक्स के साथ।